जंगल में आज हलचल थी। 15 अगस्त आने वाला था और सारे जानवर तैयारी में जुटे थे। शेर ने दहाड़ कर बोला, आजादी का झंडा मैं फहराऊंगा। भालू ने ढोल बजाया, ढम ढम। खरगोश रंग बिरंगे फूल सजाने में लगा। हिरण ने मैदान साफ किया। जिराफ ने ऊंचाई से झंडा पकड़ने में मदद की। बंदर ने पेड़ों पर तिरंगा लटकाया और फिर सारे जानवर एक साथ बोले, जय हिंद, आजादी अमर रहे।